मिड टर्म एग्जाम हॉल में पूरा क्लास पिन ड्रॉप साइलेंट था। हमारा हीरो पहली बार सीरियस बैठा हुआ था, तभी उससे आया एक छोटा सा कफ। उसने सोचा नहीं, इससे रोकना पड़ेगा। चेहरा टाइट, आंखें बंद, सांस रोक ली, लेकिन अंदर शुरू हो गई लड़ाई। कफ बोला मुझे बाहर आने दो। आखिर वो कंट्रोल नहीं कर पाया और अचानक पूरी क्लास डर गई। सब उसे घूरने लगे। टीचर आया और बोली आर यू ओके? वो बोला मैम एग्जाम स्ट्रेस में कफ भी आता है क्या? पूरी क्लास हंसी से फट पड़ी और उस दिन से वो बना स्कूल का लाउडेस्ट कफ लेजेंड। बाय बाय।